हेलो फ्रेंड्स, सीजनल फ्रूट और वेजिटेबल्स में आज हम टमाटर की बात करते हैं कि टमाटर में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट लाइकोपीन और बीटा कैरोटीन के तत्व पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत बनाने का काम करते हैं। टमाटर में पाए जाने वाले गुण सर्दी जुकाम जैसे इन्फेक्शन से भी बचाने में मदद कर सकते हैं। तो आप अपनी डाइट में टमाटर को ज़रूर शामिल कीजिए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।